दोस्तों, हमारी रसोई में बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम रोज़ में यूज करते हैं। उससे हम आने वाले जो मौसमी बीमारियां होती हैं इन्हें हम ठीक कर सकते हैं। जैसे कि बरसात के मौसम में बहुत ही ज़्यादा मच्छर हो जाते हैं और ठंड, बुखार, खांसी, इन सब से आप छुटकारा पा सकते हैं। ये सभी चीज़ें हमारी रसोई में होती हैं और तुलसा जी घर घर में होती हैं। अदरक, जैसे आप देख रहे होंगे, अदरक है और यहाँ दालचीनी का टुकड़ा है, लौंग है, इलायची है, काली मिर्च है। ये सभी के घरों में रसोई में पाई जाती है। ये दादी नानी के समय से चले आ रहे हैं। ये घरेलू नुस्खे हैं। मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ, आपने इन पत्तों का अगर आपने एक जो मैं बता रही हूँ आज आपने इन पत्तों का यूज करा और एक बार पिएंगे तो आपकी खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। हमने गैस को ऑन कर दिया है। यहाँ पे हमने 1 गिलास पानी लिया है। आप जितने मेंबर के बनाना चाहते हैं उतना बना सकते हैं। यहाँ मैं एक मेंबर के लिए 2 टाइम का बना रही हूँ। तो यहाँ हमने 1 गिलास पानी लिया है। पानी में हमने हमने तुलसा जी, 2 लौंग, इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, अदरक, दालचीनी का टुकड़ा लिया है। सभी चीज़ों को हम डाल देंगे। साथ में हमने यहाँ पे आपको जैसे बताया कि ये पत्ते बहुत ही फायदेमंद होते हैं। जो खांसी में आप इनको यूज करते हैं, मैं दोस्तों गारंटी से आपको बार बार बता रही हूँ, आप इसको यूज करेंगे तो आप 2 से 3 बार पिएंगे तो आपको लगेगा हमारी खांसी ख़त्म हो चुकी है। और जो छाती में बलगम जमा होता है या हमारे गले में खराश होती है, सवेरे उठते हैं दर्द होता है, सभी चीज़ों से हमें मुक्ति मिलेगी। तो यहाँ था तो पौना कप हो चुका है। आपको एक साथ पूरा नहीं पीना है, इसे हमें 2 भागों में करके पीना है। तो एक टाइम आप सुबह खाली पेट भी पी सकते हैं, आप चाहें तो खाने के बाद भी पी सकते हैं, दोपहर में या रात को भी पी सकते हैं। पर आप जब भी पिएं, सवेरे पिएं खाली पेट या सोते समय। अगर आपकी छाती में बहुत ज़्यादा बलगम है या गले में खराश है, दर्द हो रहा हो, तो आप स्टीम भी ज़रूर लीजिएगा और नमक की गरारे भी ज़रूर कीजिएगा। ये पान के पत्ते से जो मैंने और तेज पत्ते से मैंने जो आपको ये काढ़ा बना के दिखाया है, बहुत ही फ़ायदेमंद है और मैंने उसको पीने का तरीका भी बता दिया है। अगर आपके यहाँ 1 साल का 2 साल का बच्चा है तो उन्हें आप 4-4 चम्मच पिला सकते हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पिलाइएगा। अगर मैंने यहाँ पे गुड़ नहीं डाला है, इसका स्वाद थोड़ा सा कसैला सा आता है, तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल कर भी पी सकते हैं, थोड़ा मीठा डाल के भी पी सकते हैं, जब भी बहुत फ़ायदा करेगा। यह आपकी पसंद है, आप कैसा पीना चाहते हैं। दोस्तों, ये वीडियो मैं दादी नानी
के समय से पहले से प्राचीन काल से जो चला आ रहा है वो ही मैंने आपको बताया है। तो आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के संग शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे साथ जुड़े रहिएगा। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में एक बेल बटन है, उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे आने वाली हर वीडियो आप देख सकें।